हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। जैसे कि आज अपने स्प्लेंडर प्लस को KTM एग्जॉस्ट लगाते हैं। चलिए दिखाते हैं स्प्लेंडर प्लस में KTM साउंड एग्जॉस्ट। कंटिन्यू बने रहिए। और अभी बहुत गर्मी है, इसलिए मन किया कोको कोला पीने का, और कोको कोला पी रहे और इसी से हम एग्जॉस्ट बनाएंगे साइलेंसर स्प्लेंडर प्लस का। चलिए। A few moments later. हाँ, उसी को दिखा। देख सकते हैं घोई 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 घोई